आपने पुलिस के यूनिफॉर्म को तो देखा ही होगा, बट क्या आपको पता है कि पुलिस के यूनिफॉर्म में एक रस्सी जैसी कुछ बंधी होती है। ये रस्सी पुलिस के यूनिफॉर्म का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। ये रस्सी आपको सभी के यूनिफॉर्म में देखने को मिलेगी, वो चाहे आईपीएस ऑफिसर हो या फिर ट्रैफिक पुलिस। तो इस रस्सी को असल में विसल कॉर्ड और लैनियार्ड कहा जाता है। जैसे आपको नाम से पता चल रहा होगा, विसल यानी सीटी, मतलब कि उस रस्सी में एक सीटी लगी होती है जो कि उनके जेब के अंदर रहती है। और ये विसल पुलिस के यूनिफॉर्म में होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। जैसे कि मान लीजिए कि कोई पुलिस अकेला अंधेरी जगह पर घायल हो गया, तो वो इस सिचुएशन में सीटी के जरिए किसी को भी मदद के लिए बुला सकता है। क्योंकि मान लीजिए अगर कोई पुलिस चिल्लाकर किसी को बुलाएगा तो हो सकता है वो आवाज किसी तक ना पहुंचे, बट एक सीटी आवाज के मामले में बहुत ज्यादा पावरफुल होता है। सीटी में एक फूंक मारने से उसकी आवाज बहुत दूर तक जाती है। तो इसलिए सीटी को पुलिस यूनिफॉर्म के साथ कंपल्सरी कर दिया गया है, ताकि पुलिस इमरजेंसी पर्पस के तौर पर इसे यूज कर सके।